तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो आज हम ट्रेन के साथ रेस करने वाले हैं, क्योंकि ट्रेन को हम दो तरह के से चला सकते हैं। एक तो उसके अंदर उसके और एक उसके बाहर से फ़ोन से भी चला सकते हैं। नहीं, इसमें जाना है। यहाँ पे ये फंक्शन दिए रहते हैं, देखो। अरे ये हेलमेट इसमें जाके पहले तो इसे दबाना है, फिर आगे के लिए ब्रेक ये है और पीछे का ये है, टैप कर देना है। चलिए ट्रेन से रेस लगाते हैं, देखेंगे हम जीतेंगे। हायाबुसा के साथ लगाएंगे रेस, ट्रेन के साथ रेस। हायाबुसा जीतती है या फिर ट्रेन। जीत रही है। ओ तो से गिर गए हम। जल्दी से हायाबुसा के पास जाना पड़ेगा, उन्हें ट्रेन जीत जाएगी रेस और हमें हारना पड़ेगा। वापस हमें रोड तक यहाँ आना है। ये हमारी रेस, देखेंगे कौन जीतता है, हायाबुसा या फिर ट्रेन। जल्दी से जाते हैं, ट्रेन के पास बनना, हम पहुंच जाएंगे। फिर से हम गिर गए ट्रेन की पटरी के नीचे आके। एक बार तो हम हार चुके हैं, लेकिन अगली बार हम ट्रेन को नहीं जीतने देंगे।